बहुत सारे खिलौने मिल गए हैं दोस्तों। देखो इनमें गाड़ियाँ, 2 ट्रक भी है बड़े बड़े, है ना। बहुत कुछ मिला हमें। चलो इनको देखते हैं। इससे पहले देखें कुछ और भी है क्या खिलौने। आओ आओ कमरे में ढूंढ के देखते हैं। ओहो यहाँ भी तो रखा है। आओ बाल्टी रखो यहाँ पे। यहाँ भी तो रखा है देखो। 4 फॉर्च्यूनर कार, टोयोटा। ये कौन सी गाड़ी है दोस्तों बताना। देखो कितनी अच्छी गाड़ी है ना। इनको भी लेते हैं बाल्टी में। आओ तुम भी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ तुम भी आ जाओ। ये हमने बाल्टी में रख दिया। लेके जाएंगे हम इसको बाहर। सब खिलौने लेके जाएंगे और खेलेंगे। ओह वाह देखो ये बंदूक भी रखा है यहाँ पे। चलो हमें तो बहुत सारे खिलौने मिल गए हैं दोस्तों। आओ इन सबको यहाँ पे बाहर देखते हैं कि हमारे पास क्या क्या है। सबसे पहले तो एक बड़ा सा ट्रक है। क्या है बच्चे। हाँ बहुत सारे खिलौने हैं। सबसे पहले तो हाँ यहाँ पे रखो, यहाँ पे इसके पीछे। ये देखो हमें बहुत सारी गाड़ियाँ मिल गई है। बस करो बस बस। देखो 2 ट्रक मिले हमें, है ना। कितनी अच्छी गाड़ियाँ हैं। ओह वाह बहुत अच्छी गाड़ियाँ मिली। और क्या है इसमें देखते हैं। ऐसा करते हैं इनको डाल देते हैं। ओह वाह देखो तो कितनी सारी। ये कौन सी गाड़ी है। ये तो है जीप गाड़ी, है ना दोस्तों। ये तो जीप गाड़ी है। चलो ये कौन सी है। ये तो रेसिंग है। येलो कलर की रेसिंग वाली टैक्सी। वाह अच्छा है। इसको भी रख देते हैं। ये कौन सी है। ये तो रेड कलर की स्पोर्ट्स कार। ये बहुत तेज भागती है। रेड कलर की है स्पोर्ट्स। ओह वाह बहुत अच्छा लगा। ये देखो ये कौन सी है। ये तो ग्रीन कलर वाली वही फॉर्च्यूनर कार। हाँ कितनी अच्छी है गाड़ी, बहुत अच्छी। देखो यहाँ पे बहुत सारे खिलौने हमें मिले, है ना। बहुत सारे खिलौने मिले हमें। ये सब गाड़ियाँ हैं, सब के सब गाड़ियाँ हैं। और देखते हैं हमारे पास और क्या है। अभी तो एक चीज खास मिली है, बहुत खास। वो मैं तुमको दिखाऊंगा, अभी दिखाऊंगा। रुक जाओ थोड़ा सा। देखो ये खिलौने पहले मैं ठीक कर लेता हूँ, फिर मैं दिखाता हूँ तुमको। ये खास खिलौना है दोस्तों, हेलीकॉप्टर। ये देखो हेलीकॉप्टर, है ना। ये तो बहुत ही खास है। ये क्योंकि ये उड़ता भी है। ये इसके रिमोट से इसको चलाते हो तो गिर गया, इसकी बैटरी खुल गई। मैं इसको लगा लेता हूँ। ये हेलीकॉप्टर दोस्तों देखो, इसको हम उड़ाते हैं। बहुत मजा आएगा। गुड बाय। ये मगरमच्छ, यामी ये गाड़ियाँ इनको रहने देते हैं। भाई तुम यहाँ रुको और हम जो है थोड़ी जगह बनाओ, यहाँ जगह खाली करो। यहाँ पे हेलीकॉप्टर उड़ेगा, है ना। हम हेलीकॉप्टर उड़ाते हैं। आओ दोस्तों, आओ हेलीकॉप्टर को उड़ाते हैं। ओह वाह देखो कितना अच्छा है। यहाँ पे ऐसे इसको, ये लाइट भी जलती है। ओह वाह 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 वाह। यस
ये देखो हेलीकॉप्टर।